स्री गड़े सायन महनुमान जी सुनिये हमने यहां तक कल पढ़ाता दुहा कि हनुमान जी के प्रेम्युक्त वचन सुनकर सीता जी के मन में विश्वास उत्पन हो गया उन्होंने जान लिया कि यह मन वचन और कर्म से क्रिपा सागर स्री रगनात जी का दास है अब हम यहां से पढ़ेंगे हरी जन जानी प्रीति अति गाढ़ी सजलन यन पुल का वली बाढ़ी बुड़त विरह जलधी हनुमान भयहुता अत्मो कहु जल जाना भगवान जन सेवक जानकर अत्यंत गाढ़ी प्रिति हो गई नेत्रों में प्रेमासरों का जल भराया और सरीर अत्यंत अगर में डुकत ही मुझको तुम जहाज हुए अब कहु कुसल जाओ बल्लिहारी अनुज सहीत सुख भावन खरारी कुमल चित क्रिपाल रगुराई कपी कही हे तूधरी निठुराई मैं बल्लिहारी जाती हूँ अब छोटे भाई लश्मर जी सहीत खर के सत्रू सुख दा प्रभु का कुसल मंगल कहो और श्रेवनाज जीतो कुमल हिर्दय और क्रिपालु है फिर हे अनुमान उन्होंने किस काण या निष्ठुता धान कर ली है सहजवानी सेवक सुख दायक कबहु कसुरती करतर गुनायक कबहुनायानममसीतलताता होई हही निरखी स्यामम्रिदुगाता सेवक को सुख देना उनकी सुभाविक बान है वे शिर्गुनाजी क्या कभी मेरी भी याद करते हैं हेतात क्या कभी उनके कोमल सावले अंगों को दिखकर मेरे नित्र सीतल होंगे वचनुन आवन यन भरे बारी अहनाथ ही निपट विसारी देखी परम विरहा को लसीता बोला कपी मृदु वचनन बिनीता मृदु वचन नहीं निकलता नित्रों में विरहा के आसुका जल भराया बड़े दुख से वे बोली है हानात आपने मुझे बिल्कुल ही भुला दिया ना सीता जी को विरह से परम व्याकुल देकर हनुमान जी कोमल और विनित वचन बोले मात कुसल प्रभु अनुजसा मेता तव दुख दुखी सुक्रिपा निकेता जनी जननी माना हुँ जिया उना तुमते प्रेमुराम के दूना हे माता सुन्दर कृपा के धाम प्रभु भाई लक्ष्मर जी के सैथ सरीर से कुसल है परन्तु अपने आपके दुख से दुखी है हे माता मन में गलानी न मानिये मन छोटा करके दुख न कीजिये सी रामचंदी जी के हिर्दय में आप से दुनना प्रेम है रगुपति कर संदेश वब सुनू जननी धरिधीर असकही कपी गद गद भयव भरे बिलो चननीर सियापति रामचंद्र की जय उमापति महादेव की जय पवन सुतहनु मान की जय सियापति रामचंद्र की जय मापति महादेव की जय पवन सुतहनु मान की जय कहिए उराम भी ओगत वसीता मो कहुसा कलभये भी परीता नमतरु किसलाय मान हुं क्रिसानु काल निसासम निसिसासिभानु हनमान जी बोले सिराम चंद्री जी ने कहा है कि हे सिते तुम्हारे वियोग में मेरे लिए सभी पदार्थ प्रतिकूल हो गए है व्रिच्छो के नय नय कोमल पत्ते मानो अगनी के समान रात्री काल रात्री के समान चंद्रमा सुरी के समान और कमलो के वन भालो के वन के समान हो गए हैं मेघ मानो खोलता हुआ तेल बरसाते हैं जो हित करने वाले थे वे ही अब पीड़ा देने लगे हैं त्रिविध, सीतल, मंद, सुगंध, वायू साब के स्वास के समान जहरेली और गरम हो गई है कहे हुँ ते कचु दुख घटी होई काही कहो यह जान न कोई तत्व प्रेम करमम अरुतोरा जानत प्रिया एकुमन मोरा मन का दुख का डालने से भी कुछ घट जाता है पर कहूं किसे यह दुख कोई नहीं जानता हे प्रिये मेरे और तेरे प्रेम का तत्व रहस एक मेरा मन ही जानता है प्रभु का संदे सुनते ही जानकी जी प्रेम में मगन हो गई उनके उने सरीर की सुधना रही कहा कपी हिर्दाया धीर धारू माता सुमिरू राम से वक्क सुख दाता उरान हूं रगुपतिर प्रभुताई सुनी माम बचनत जहू कदराई हनमान जी निका हे माता हिर्दाय में धैर धान करो हे माता हिर्दाय में धैर धान करो और सेवको को सुख देने वाले सिराम जी कश्मन करो सिरगनाजी की प्रवता को हिर्द मिलाओ और मेरे वचन सुन कर कायरता छोड़ दो निसी चर निकर पतंग सम रगुपती बान क्रिसानू जनानी हिर्दाया धीर धरू जरे निसाचर जानों सियापती राम चंद्र की जए उमापती महादेव की जए पमन सुतानू मान की जए राक्षोसों के समों पतंगों के समान और सिरगनाजी के बाल अगनी के समान है हे माता हिर्दाय में धर धान करो और राक्षोसों को जला ही समझो सियापति राम चंद्र की जए उमापति महादेव की जपन सुतान उमान की जए